देखिए एक नया गेम होने जा रहा है। ये जो पर्ची है इसमें सब लोग एक एक खींचेंगे और इसमें जो लिखा रहेगा उसी की तरह बोलना। ठीक है, सब रेडी हो? चलो ठीक है, निकलो फिर एक लोग। चलो ये पर्ची निकालो। हाँ देखो उसमें क्या लिखा है। क्या लिखा है? भूत लिखा। भूत की तरह बोल लोगे? बोलो और आगे आओ। ताली बजाने के लिए। चलो आगे। हाँ थोड़े तो हरकत करो, ये बोलो। चलो ताली बजाने के लिए। शाबाश, बहुत बढ़िया। चलो आगे। चलो एक लोग निकलो। तोतला बोलना है, कोई चीज तुतला बोलो। जैसे मुझको खाना मुझे हाँ ताली बजाने के लिए। चलो अब दूसरे लोग आओ। चलो राजब तरह हंसो। आओ आ गया, हंसो और आ गया और तेज हंसो। हमारा दांता टूटा सही में राजब लग रहा है। चलो ताली बजाने के लिए। क्या है? बूढ़े की तरह आने के लोगे। जिसे बूढ़े बोलते हैं। बच्चा मुझे घर पहुंचा दो, बोलो। वैसे बोलते हैं बूढ़े हो। ऐसे बोलते हैं। चलो बोलो। चलो ताली बजाने के लिए। पागलों की तरह बोलो। पागल या हरकत करो पागलों की तरह। कैसे पागल आता है? ताली हो जाओ। जाओ इनको क्या आया हो? क्या है? शेर की तरह दाना। हाँ ताली हो जाओ। चलो इनको क्या है? हैं? बिल्ली तरह बोलो। ताली हो जाओ। चलो इनको कुत्ता बोलो। ताली हो जाओ।